वो भी जल्द मार रही है। मार दी। बोलते लगा रखा है इसमें। तो फाइनली गाइज हमने आज बुलेट का फिर से एक हेड खोला है आवाज़ के चक्कर में। तो इस हेड ने तो हद ही मचा दी है बिल्कुल ही। ये देखिए, इस पर ध्यान देखिए, गाइड तो ऐसे लूज हो रही है। देखिए यहाँ पे भी ऐसे हिल रही है। ये देखिए, ये देखिए, ओए होए, ये देखो अंदर से गैप मार के देखो, ऐसे हिल रहा है ये बॉल। तो समझ लो कि हद हो गई है साइड की। तो इतनी कटी हुई है, इतनी कटी हुई है गाइड। यहाँ से भी देखिए, देख रहे हैं इतना इसका सुराग तोड़ा हो गया। हद ही मचा दी इस हेड ने। तो इतनी आवाज आ रही थी गंदी, कट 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 की, जैसे पता नहीं क्या कुछ फट जाएगा। अब इसको रिपेयर करवा के लेके आते हैं और ये भी एकदम ओके करेंगे। और आपको दिख रहा होगा कि कितना हिल रहा बाल है ना, बहुत ज़्यादा। तो चलिए इसे भी कंप्लीट करते हैं हम। तो इसका हेड हम करा के ले आए हैं। देखिए ये वाली गाइड डली है, छोटे वाल वाली। ये देखिए, यही वाले वाल दिखाया था ना आपको, खत्म थे। आप देखिए बिल्कुल एकदम एक्यूरेट है, कोई नहीं हिल रहा ना बिल्कुल भी। ये देखिए बड़े वाला भी देख लीजिए, ओके एकदम मस्त हो गया अब तो बाल। अब ये इतने बढ़िया काम करेंगे और आवाज़ हो जाएगी बिल्कुल बंद, साइलेंट जैसे कहते हैं। जो टक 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 की आवाज़ आ रही खत्म। तो चलिए इसको लगाते हैं। चलो जी चलो। हेडलाइट भी बात बस कब तुझे ये मुझे सो बजे का चूका आते आते चला आता ये अपना ये देखा एक दो को स्टार्ट करने के बाद साइकिल में बन जाए गाड़ी। मेन दुर्गापुरी चौक वैसे आपको यदि मोड़ो तो मोटर जाता है। ठीक है, जैसे आपको मोड़ो तो 8-10 तुम्हारे छोड़ से भाई आपका टीवीएस का शोरूम है, उसके आसपास ही रॉयल एनफील्ड की दुकान है। इतनी बड़ी दुकान हुई।
मंडी। आप देख रहे सामने चल तो रहा है। लगवा लगवा ओ बड़े बड़े आगे जी मांग के गा गया। झूठ बोलना शाला। एक दिन बोलो हमारे तो बोल रहे हैं इतना पता नहीं तेरे को। बच्चों की ज़्यादा नहीं करते इसलिए मखमली घाट तेरी मार में थोड़ी थोड़ी तो गाइस गाड़ी हमारी पैक हो चुकी है बुलेट। तो एक बार आवाज़ आपको ज़रूर चेक कराएंगे कि आपको लगे ना कि हम बिल्कुल बंद हो चुकी है आवाज़। जो हल्की फुल्की जो आती है आपको लगता है हल्का सा माइक में से, पर वही आ रही है, पर इसकी जो टिक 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 की आवाज़ आती है वो नहीं है। और वॉल देखिए थी आपने कितने कटे हुए हैं। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखिए, जब भी आपकी गाड़ी में अगर साउंड बढ़ता है ना तो किसी मैकेनिक को चेक कराइए ऑयल का प्रेशर आ रहा है कि नहीं आ रहा उसके अंदर। ठीक है, तो चलिए गाइस बाय, नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। ओके।